बेटा जब तुमको सर्दी हो जाएगी तो तुमको कफ सिरप नहीं पीना है भाई ना, क्योंकि कफ सिरप बहुत गंदा आ रहा है आजकल। मध्य प्रदेश में 14 लोग मर गए हैं ना, 14 बच्चों की किडनी फेल हो गई है। और क्यों फेल हो गई है? क्योंकि बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को तुम्हारी तरह सर्दी खांसी हो गया था, तो कफ सिरप पिया उन्होंने। तो कफ सिरप में था डाई इथाइलिन ग्लाइकॉल। जब डाई इथाइलिन ग्लाइकॉल बच्चों के ब्लड में पहुंचा तो एक टॉक्सिक मेटाबोलाइट बना लिया उन्होंने ना, जिसको हम ग्लाइकोलिक एसिड या फिर ऑक्जेलिक एसिड के नाम से बोलते हैं। तो जब वो पहुंचा तो वो मल्टीपल ऑर्गन फेलियर करने लगा। जैसे छोटे बच्चों में किडनी फेल हो जाती थी ना, लीवर फेलियर हो जाते हैं, तो बहुत ज्यादा उनकी बॉडी में टॉक्सिटी होने लगी। फिर क्वेश्चन आता है कि अगर हमको मान लो सर्दी खांसी हो जाएगी हमारे बेटा को, तो फिर क्या करेंगे? एज अमूमन सर्दी खांसी जुकाम 102 दिन चलता है, 3 दिन चलता है, अपने आप सही हो जाता है। अगर आप छोटे बच्चों को D3 की डोज आप दे रहे होंगे तो अल्टीमेटली D3 से भी आपका वो कंट्रोल हो जाता है ना। फिर भी अगर आपको बच्चे की रिस्पायरेटरी दिक्कत ज्यादा समझ में आ रही है तो आप अपने डॉक्टर से, जो चाइल्ड स्पेशलिस्ट है, उनसे एक बार संपर्क करें।